मन श्रद्धा भाव लाइन साथ में। सुधीर थोड़ा रिकॉर्ड करे, मदद करना नहीं एकदम फुल कहाँ लिखा है, पढ़ा हम अच्छा एक जगह लिखा है। हाँ वो है आए थे। ये के शुद्ध एकदम नहा सकता है। करत तो हम जानते हैं शुद्ध। तो संजय भाई निकाल रहे हैं गाड़ी खाते और सुधीर सदमे में। चलो तब प्रथम है ये रिकॉर्ड हो तो तेरे स्क्रीन शॉट भी ले सका तो हम मंदिर जाए। अब आगे देखिए तो संडे की छुट्टी करे
40 अब सही रास्ता। सब जो कुछ भी हुआ सब संजय की गलती थी। ये ड्राइवर हमारा ठीक नहीं है। तो अब हम हैं सही रास्ते पर। सही रास्ता हमेशा कठिनाइयों से भरा होता है। नहीं थकान, हमें हमारे ड्राइवर पर पूरा भरोसा था। बस संजय आज जाने से अब हम सो जाने ऊपर। चट्टान में चढ़ना है तू कच्चू करता चट्टान चट्टान के लेके से चलो उतरो सुधीर। कैसा लगा ये जगह? अब तक की मेरी लाइफ की सबसे बेस्ट जगह है। दिस इज द ब्यूटीफुल ऑफ नेचर। ये सरप्राइज मजा आ गया कल। तो सुधीर जी थोड़ा संभाल कर चलिएगा। लगता है सुधीर का चश्मा सीधा नहीं होगा कभी। खजाना खोजते हैं। आज सुधीर जल्दी। यहाँ से हम लोग दूसरे देश के सीमा पे आ गए हैं। अब हमारा शाम के बजे हैं 4:40। पानी के स्रोत मेंढक। अच्छा मतलब इतनी स्रोत आवा लेकिन मतलब पीछा करबो पहुँच तो जाओ, लेकिन काय करबो, कोई चीज़ के पीछा नहीं पड़ना चाहिए कभी। नदी, आखिरकार हमने नदी ढूंढ ली कहते हैं।
तो हमने फोटो लेने लिया। हाँ, और सुधीर थोड़ा सदमे में लग रहे, परेशान। रास्ता थोड़ा उबड़ खाबड़। तो यहाँ हमसे पहले जो आदमी आए थे उन्होंने यहाँ का हाल खराब कर दिया। सुधीर बंदर रही भाग, सुधीर को देख के सुधीर को देख के बंदर डर गया। This is my drink. तो हम सुधीर के चक्कर में थोड़ा ज़्यादा घने जंगल में पहुँचे। खैर यार, यदि पत्थर इतनी दिखात मोला। ये देख, बस पार हो गए हम सुधीर। चलिए देख बे सुधीर, बहुत काटा है। आराम से प्यार। हमारे घूमने का पहुंच गए। हाँ, बड़ी मुश्किलों से आए हैं। भाई के सुधीर कैमरा बंद कर दे, ये तो रिकॉर्ड होते। तो छुआइए। अब तो कल्पना करना मुश्किल है, लेकिन पानी बढ़िया है। रेस के आते पानी है, देख ले एक पावर ला देख का दे जगह रिसा थे सुखा दे मेरे टाइम। आपको 10 बंदर आपको हाय बोलते हैं। तो देख कर राग फलाने रोज पर है। हाँ, दिख गई। मुझे दिख गया, एक बीच में बैठा है और एक चलो ठीक है, चलिए चलते हैं। चल सुधीर। यहाँ हमारे ड्राइवर की वजह से हम थोड़ा भटकते हैं। चलिए सुधीर। बारिश के दिन हम कीड़े मकोड़े भी पकड़े। सुधीर थोड़ा जंगल को देखकर ज़्यादा ही उत्साहित हो गए हैं। ये है खाने के लिए। क्या है इसका नाम? चना, जो मुझे सब खाते हैं ना, उसी प्रकार से वो। ठीक है। तो अब शाम के हो चुके हैं 5:15 और हम निकल रहे हैं इस जंगल से। पानी के स्रोत आवाज आते। सुधीर आ बढ़िया जगह, पानी के स्रोत मिल गए, आवाज आते। हमें देव गांव में काना है जगह के, भुला जाते हैं यार। कुछ देव से चालू होते। यहाँ हमें छोटा झरना स्रोत मिला है, बहुत सुंदर खूबसूरत। आप आवाज सुन सकते हैं। मजा आ गया। आओ जी सर भी।
मस्त है संजय, पानी है। छोटा झरना कभी होती जाना है मुझे दी जगह बह के आके सब है। ये है झाड़ू, ये है झाड़ू का पौधा, इससे झाड़ू बनाई जाती है। थोड़ा करीब से देख लीजिए। हाँ यार सच्ची कहाँ मेरा अच्छा ये तो देख के लसमला है काटली है। अरे इसमें सब सूखो के ना ठीक सब ठीक। अच्छा लगता है। तो आज हमें बहुत काम की जानकारी मिली है। ऊपर जाओ तब तक जानवर मिली। तो हम अब वापस जा रहे हैं। क्या क्या है ब्लू कलर में, कुछ तो गड़बड़ है। चलो का सबसे बड़ा पहाड़ आपको बताना भूल गए थे। और ये हमारे मित्र अपनी ताकत दिखाते हुए कहाँ के सीधे चल चल। तो ये जगह काफ़ी खूबसूरत है। सच में ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। बहुत ही खूबसूरत जगह है। यहाँ घूमकर बहुत ही मजा है। आप लोग भी घूमने आइए और इस जगह का आनंद उठाइए। यहाँ पानी का भी अच्छा स्रोत है। और हमारे ड्राइवर साहब कष्ट करते हुए रोड की तलाश में। तो यहाँ से जाते जाते आखिरी दर्शन हम वहाँ से आए, अब घर जा रहे हैं। चढ़ गए तो हमारी यहाँ से विदाई। आप मुझे बहुत ज़्यादा है कचरा है। हमारे उतरे भी लागिए जगह का। ड्राइवर साहब थोड़ा ज़्यादा ही स्किल वाले उतर जा सुधीर, उतर जा। रहता है ना, रहता है। बड़ी मुश्किलों के बाद निकले। चल ना चढ़ाते हैं चल।
एटी जाना है। ये बोर्ड है दिखे रहे नहीं ती ला रहे हैं। ये हमारे यहाँ का काफी बड़ा डैम। आए थे तो इस बहुत जगह खराब रास्ता। रिकॉर्ड नहीं कर पाए थे, अब हम कर रहे हैं। देखिए ये है ये डैम 1 किलोमीटर लंबा है इंसान।